तो हेलो दोस्तों, फिर से एक नए वीडियो में स्वागत है। तो दोस्तों, अगर आप लोग भी एक कॉमेडी वीडियो बनाते हैं तो दोस्तों आप लोग को देखिए, कॉमेडी वीडियो बनाने से पहले आप लोगों को कुछ साउंड इफेक्ट रखना जरूरी है, क्योंकि दोस्तों देखिए, कॉमेडी वीडियो में साउंड इफेक्ट का सारा कमाल रहता है। अगर आप लोग के वीडियो में कॉमेडी साउंड इफेक्ट ना रहे तो दोस्तों वीडियो काफी ज्यादा बोरिंग लगेगा, वीडियो अच्छा नहीं लगेगा, इससे आप लोग का व्यूज भी नहीं आएगा। दोस्तों आप लोग को देखिए, वीडियो बनाने से पहले कुछ यहाँ पर देखिए साउंड इफेक्ट डाउनलोड करना होगा, जो कि दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं आप लोग को ट्रेंडिंग साउंड इफेक्ट देने वाला हूँ, जो कि दोस्तों इंस्टाग्राम पर काफी ज्यादा वायरल हो रहा है। तो आज के इस वीडियो में सब कुछ आप लोग को बताने वाला हूँ, कैसे आप लोग साउंड इफेक्ट डाउनलोड कर सकते हैं एंड इसको कैसे अपने वीडियो में यूज कर सकते हैं। जो मैं ये साउंड इफेक्ट देने वाला हूँ दोस्तों, विदाउट कॉपीराइट है, कॉपीराइट आप लोग को देखने को नहीं मिलेगा। दोस्तों आज की इस वीडियो में जो मैं आप लोग को वेबसाइट बताने वाला हूँ दोस्तों, इसके अलावा कहीं पर अभी आपको इस प्रकार का साउंड इफेक्ट देखने को नहीं मिलेगा, क्योंकि दोस्तों इस वाले वेबसाइट पर बहुत ही अच्छा अच्छा साउंड इफेक्ट एंड ट्रेंडिंग साउंड इफेक्ट देखने को मिलता है, जो कि दोस्तों इंस्टाग्राम पर आप लोग वीडियो देखते ही होंगे, जो कि काफी सारा वहां पर देखिए साउंड इफेक्ट वायरल चल रहा है, जो कि वहां पर यूज करते हैं। तो वही साउंड इफेक्ट आज के इस वीडियो में मैं आप लोग को दिखाने वाला हूँ। दोस्तों जैसे कि आप लोग यहाँ से कुछ एग्जांपल देख लीजिए, जो कि इसी प्रकार का मैं आप लोग को साउंड इफेक्ट देने वाला हूँ। अबे तू है कौन तू? हाँ, खेलेगा फ्री फायर। हट बे, कौन है बे तू? बैगन। भाई यहाँ पे क्या हो रहा भाई? ये कहाँ फंस गया भाई मैं? अचानक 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 टेक्नोलॉजिया टेक्नोलॉजिया। तो गाइज इसी प्रकार का साउंड इफेक्ट आपको मैं आज इस वीडियो में डाउनलोड करके दिखाने वाला हूं। बाकी दोस्तों वीडियो में लास्ट तक बने रहिएगा। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा, क्योंकि दोस्तों वीडियो बनाने में बहुत ही ज्यादा मेहनत लगता है। और अगर आप लोग को मेरा चैनल पसंद आए तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो दोस्तों चलिए अपनी वीडियो की तरफ चलते हैं एंड वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों अब आप लोग देख सकते हैं, मैं अपने मोबाइल की स्क्रीन पर आ चुका हूं। अब चलिए आप लोग को बताता हूं कैसे आप लोग साउंड इफेक्ट डाउनलोड कर सकते हैं। तो देखिए दोस्तों, सबसे पहले आप लोग को यहाँ से देखिए क्रोम ब्राउजर को ओपन कर लेना है। क्रोम ब्राउजर को देखिए ओपन करने के बाद आप लोग के सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफेस ओपन होगा। तो देखिए सर्च वाले आइकन पर सिंपल आप लोग को क्लिक कर देना है। अब सर्च वाले आइकन पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर देखिए जैसे मैं लिखूंगा सेम प्रोसेस से आप लोग को उसी प्रकार से लिखना है। तो देखिए आप लोग के यहाँ पर लिखना है माई इंस्टेंट साउंड इफेक्ट। इतना लिखने के बाद देखिए सर्च वाले आइकन पर क्लिक कर दीजिएगा। अब दोस्तों देखिए सर्च वाले आइकन पर क्लिक करने के बाद आप लोग को देखिए इसी फर्स्ट वाले वेबसाइट को यहाँ से ओपन कर लेना है। आप फर्स्ट वाले वेबसाइट पर यहाँ पर जब ओपन करेंगे तो देखिए आप लोग के सामने बहुत सारा साउंड इफेक्ट का यहाँ पर देखिए इंटरफेस शो हो रहा है। बाकी अगर आप लोग इस पर देखिए क्लिक करके यहाँ पर देखिए जो ये बटन दिख रहा है सिंपल, आप लोग देखिए इस पर क्लिक करेंगे तो ये साउंड इफेक्ट आप लोग को सुनाई देगा। आइए मैं आप लोग को क्लिक करके दिखाता हूँ कैसे यहाँ पर देखिए सुनाई देता है। अब दोस्तों देखिए आप लोग को जो भी साउंड इफेक्ट देखिए टेस्ट करना, सिंपल आप लोग को देखिए यहाँ पर क्लिक करना है। और इस पर क्लिक करने के बाद आप लोग देख सकते हैं यहाँ पर देखिए साउंड इफेक्ट आप लोग को सुनाई देगा। अब आप लोग को देखिए इतना करने के बाद अगर आप लोग को देखिए कोई साउंड इफेक्ट सर्च करके डाउनलोड करना है तो ऊपर में देखिए सर्च वाला आइकन मिल रहा है। सिंपल आप लोग को देखिए सर्च वाले आइकन पर क्लिक करके यहाँ पर सर्च कोई भी साउंड इफेक्ट सर्च कर लेते हैं। जैसे मैं आइए यहाँ पर कोई भी एक साउंड इफेक्ट सर्च करता हूँ। देखिए यहाँ पर सर्च किया एंड सर्च करने में देखिए हमारे सामने यहाँ पर देखिए शो होना स्टार्ट हो गया। अब देखिए हमारे सामने शो हो रहा है, आइए इस पर क्लिक करके आप लोग को दिखाते हैं। अब देखिए आप लोग के देखिए साउंड इफेक्ट शो होगा। बाकी आप लोग को देखिए डाउनलोड करने के साउंड इफेक्ट देखिए जहाँ पर यहाँ पर इसके नीचे में देखिए जो टेक्स्ट यहाँ पर शो हो रहा है, सिंपल आप लोग को देखिए टेक्स्ट वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद देखिए आप लोग के सामने देखिए यहाँ पर शो हो जाएगा डाउनलोड MP3 का ऑप्शन देखिए शो हो रहा है। तो सिंपल आप लोग को देखिए डाउनलोड MP3 वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद आप लोग देख सकते हैं हमारा साउंड इफेक्ट यहाँ पर डाउनलोड हो चुका है। यहाँ पर देख सकते हैं हमारा साउंड इफेक्ट यहाँ पर देखिए डाउनलोड हो चुका है। आइए हम आप लोग को देखिए दिखाते हैं। देखिए दोस्तों देख लीजिए हमारा साउंड इफेक्ट यहाँ से देखिए डाउनलोड हो गया। बाकी दोस्तों यहाँ पर ये जो वेबसाइट है स्पेशली यहाँ पर देखिए कॉमेडी साउंड इफेक्ट का साउंड इफेक्ट काफ़ी ज़्यादा यहाँ पर देखने को मिलता है। तो आप लोग यहाँ से देखिए कॉमेडी साउंड इफेक्ट यहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। बहुत ही ढेर सारे यहाँ पर देखने को मिलता है। बाकी अगर आप लोग को वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि दोस्तों हमारे चैनल पे इसी प्रकार का वीडियो आता रहता है। तो दोस्तों चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।